Dear students, I hope you are fine. Please stay at home and always try to connect with us through social media, because all respected teachers are taking their valuable classes through online. Again, I am saying, please stay at home. So, dear students, as you know, already we have learned skill of introducing lesson and different common teaching skills. So you know what are the different common teaching skills, and you know what are the component of skill of introducing lesson and skill of writing instructional objectives. Hope you all are understood, and today we will go to rest part. That means another two skills, like skills of questioning and skills of using teaching aids. Before going to start my lesson, I will just summarize briefly the last class we have learned. First, writing instructional objectives, and there are so many components like clarity, relevance to the content, adequacy with the reference to the domain and level of objectives, attainability in terms of people outcomes. And second skill was skill of introducing lesson. You know, the different component was there. First, securing attention, assessing motivational level of the learners, linking with past or previous learning experience, specifying the points to be taken up, and last one was using appropriate devices. So this was the last class's information, and you know, according to your syllabus, now we have to prepare 5 teaching skills, 5 lesson plan. And hope also you understood how to develop the lesson plan, skill of introducing lesson. So students, today we have learnt about first skill of questioning, and second the skill of using teaching aids. So we are B.Ed. second sem, course 3, second half, unit 5, and myself Bishwajit Bishwas, assistant professor, Pragati College of Education, Siliguri, Shalbari district, Darjeeling, West Bengal. So first, questioning, skill of questioning. So questioning first. Before discussion, the questioning, what about question, which types of questioning you may ask. So first we discuss the purpose of questioning: to develop critical and creative thinking skills, to determine what students know and don't know, to prepare students for what is to be learned, to check for comprehension or level of understanding, to attract students' attention, to engage student discussion. Actually, to develop critical and creative thinking, jaise ki aap class mein kis time mein kis type ka question aapko puchna hai. जैसे कि यू नो द डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, लाइक नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन, स्किल बेस्ड क्वेश्चन, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस, सो मेनी टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आर देयर. सो जस्ट यू हैव टू नो कब किस सिचुएशन में आप किस टाइप का क्वेश्चंस आप यूज करेंगे. जैसे कि मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, बिफोर बिगिनिंग द क्लास, सॉरी बिगिनिंग द क्लास, यू कैन आस्क
the descriptive type or skill based question to the learners. आप क्लास शुरू होने से पहले, आप क्लास जब शुरू हो रहा है फर्स्ट प्रिपरेशन पीरियड में, यू कैंट आस्क एनी डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चंस, क्योंकि यहाँ पे जस्ट आपको एक फॉर्मेलिटी आपको मेंटेन करना पड़ेगा. जैसे कि आप इंट्रोड्यूसिंग लेसन में सीखे हैं, फर्स्ट यू हैव टू अरेंज द क्लास, सेकेंड यू हैव टू सिक्योर अटेंशन द लर्नर्स, थर्ड यू हैव टू मोटिवेट योर लर्नर्स, फोर्थ यू हैव टू टेस्ट द प्रीवियस नॉलेज ऑफ द लर्नर्स, फिफ्थ स्पेसिफाई द टॉपिक एंड अनाउंसमेंट ऑफ द डेज लेसन. दिस वॉज, तो ये जो सिस्टम है, ये जो स्टेप है, ये स्टेप्स को फॉलो करके आपको क्लास स्टार्ट करना पड़ेगा. सो इसी समय अगर आप एक डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन पूछ रहे हैं स्टूडेंट्स को, दैट मीन्स ये टाइम वेस्ट होगा. सो आपको टाइम दिया गया है, आपको उसी टाइम में आपको ये डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन पूछना पड़ेगा. सो ड्यूरिंग लेसन, जब आप क्लास शुरू कर चुके हैं ऑलरेडी प्रेजेंटेशन पीरियड में, दैट टाइम जस्ट योर डेमोन्स्ट्रेशन इज गोइंग ऑन, योर प्रेजेंटेशन इज गोइंग ऑन, दैट टाइम कभी कभी आप स्टूडेंट्स को ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछिए, कभी कभी आप स्टूडेंट्स को थोड़ा पढ़ाइए, उसके बाद फिर एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछिए. देखिए एक्चुअली ये जो क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पे, तो इसका भी एक कारण है, क्योंकि 100 स्टूडेंट्स एक क्लास में होता है, 80 स्टूडेंट्स एक क्लास में होता है, 50 स्टूडेंट्स एक क्लास में होता है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू कंट्रोल. सो आप वन मैन, आप एक, आप 100 स्टूडेंट्स को आपको कंट्रोल करना पड़ेगा. सो समटाइम्स हम क्वेश्चन पूछते हैं स्टूडेंट्स को उन लोगों का मोटिवेट करने के लिए, समटाइम्स हम क्वेश्चन पूछते हैं स्टूडेंट्स को उन लोगों को अलर्ट करने के लिए, उन लोगों को अटेंटिव होने के लिए, समटाइम्स हम क्वेश्चन उनको पूछते हैं वो क्या मैं जो बोल रहा हूँ, क्या मैं जो डिस्कशन कर रहा हूँ वो लोग समझे या नहीं. सो दिस इज द मेन पर्पस ऑफ आस्किंग क्वेश्चनिंग. एंड नेक्स्ट पार्ट इवैल्यूएशन, यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप्स क्वेश्चन आपको पूछना पड़ेगा. तो यहाँ पे किस टाइप का क्वेश्चन आपको पूछना पड़ेगा ये भी आपको समझना चाहिए. सो जैसे कि आप जानते हैं ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ द लर्नर्स, ये एक सेंटेंस है, ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ द लर्नर्स. ऑल राउंड में चारों तरफ से एक लर्नर्स को आप इवेलुएट कर रहा है, चारों तरफ से एक लर्नर्स का डेवलपमेंट हो रहा है. चारों तरफ मीन्स फर्स्ट नॉलेज होगा उनका, अंडरस्टैंडिंग होगा, एप्लीकेशन होगा, स्किल होगा. ये चारों तरफ अगर हम फॉलो करें, ये चारों तरफ को अगर हम मेंटेन करें, सो आई थिंक दैट विल बी ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ द लर्नर्स. दैट्स व्हाई यू हैव टू आस्क मिनिमम 4 क्वेश्चंस फ्रॉम 4 सब डोमेन. यू हैव टू आस्क मिनिमम 4 क्वेश्चंस फ्रॉम 4 सब डोमेन, लाइक नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन एंड स्किल. ये जो चारों सब डोमेन है, ये चारों सब डोमेन से आपको मिनिमम 4 क्वेश्चन पूछना पड़ेगा. सो देखिए ये हम 40 मिनट्स क्लास में कब किस टाइप का क्वेश्चन हम पूछ रहा है स्टूडेंट्स को. जस्ट एज यू आर द ट्रेनी टीचर, जस्ट यू हैव टू थिंक, यू हैव टू लर्न व्हिच टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस व्हेन विल यू आस्क. बस इतना ही और कुछ नहीं. सो दिस वॉज द पर्पस ऑफ क्वेश्चनिंग. Now the components, it's very important. So first हम देख लेते हैं क्या क्या components है इसमें. First है clarity of language, second है linking with specific objectives, third है refocusing and redirecting, fourth using students' response for further questions, and last one is prompting. Yes. Clarity of language, linking with specific objectives, refocusing and redirecting, using students' response for further questions and prompting. ये 5 component है skill of questioning में. मतलब ये जो 5 components है, ये 5 components के ऊपर ध्यान रख के आपको question पूछना पड़ेगा.
फर्स्ट कंपोनेंट क्लियरिटी ऑफ लैंग्वेज, आप जो क्वेश्चन पूछ रहा है, आप जो क्वेश्चन पूछ रहा है, ऑलवेज इनका लैंग्वेज जो होता है वो सिंपल होना चाहिए। मैं एक सिंपल एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे कि नर्सरी लेवल में, सपोज नर्सरी लेवल में एकदम छोटा बच्चा, फोर ईयर प्लस, तो इसमें हम बच्चे को क्या सिखाते हैं घर में बच्चे को हम क्या सिखाते हैं, व्हाट इज़ योर नेम, हम पहले सिखाते हैं व्हाट इज़ योर नेम, व्हाट इज़ योर फादर्स नेम, व्हाट इज़ योर मदर्स नेम, राइट। बट अगर आप जिस लेवल पे है, मतलब आप ऑलरेडी स्टडी कंप्लीट कर चुके हैं, सो नाउ मैं आपको उसी हिसाब से नहीं पूछूंगा, हम आपको पूछेंगे व्हाट्स योर नेम, व्हाट्स योर फादर्स नेम, व्हाट्स योर मदर्स नेम। देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो इज है, इज को हम ऑटोमेटिकली मिनिमाइज कर लिया, तो व्हाट इज व्हाट्स। सो देखिए हम अगर ये नर्सरी स्टैंडर्ड का ये वन लेवल का बच्चे को अगर हम बोलेंगे व्हाट्स योर नेम, वो लोग नहीं जवाब दे पाएगा। सो ये देखिए एक लैंग्वेज का जो है, ये एक्चुअली हम जो पूछ रहा है एकदम क्लियर होना चाहिए, मतलब व्हाट इज योर नेम, व्हाट इज योर नेम। यहाँ पे चार वर्ड है, चारों वर्ड को लर्नर्स को समझना चाहिए, तब वो लर्नर्स आपको सही जवाब दे पाएगा, यस माय नेम इज विश्वजीत विश्वास। सो दिस इज द क्लियरिटी ऑफ लैंग्वेज। एंड नेक्स्ट इज लिंकिंग विद स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, यस वेरी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स। सो यू ऑलरेडी लर्नड अबाउट राइटिंग इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स, आप लास्ट क्लास में हम डिस्कस कर चुके हैं, इवन ऑलरेडी क्लास में भी हम बहुत बार थोड़ा बहुत रेफरेंस दे देते हैं। सो लिंकिंग विथ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, सो फर्स्ट आपको समझना चाहिए ये जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स मैंने फ्रेम किया, ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर मेरे को फोकस देना पड़ेगा। क्यों? आप पहले ही डिटरमाइन किया है, आप पहले ही गेस किया है, आफ्टर कंप्लीटिंग द लेसन द लर्नर विल बी एबल टू रिकॉग्नाइज, लर्नर विल बी एबल टू रिकॉल, द लर्नर विल बी एबल टू अप्लाई, द लर्नर विल बी एबल टू स्टेट --, आपका जो टॉपिक है। सो ये आप पहले गेस कर चुके हैं, आपका लर्नर्स ये क्लास होने के बाद क्या क्या नॉलेज होगा, क्या क्या अंडरस्टैंडिंग होगा, क्या क्या एप्लीकेशन होगा, क्या क्या स्किल होगा, क्या क्या एनालाइज होगा, सिंथेसाइज होगा, इवेल्युएशन होगा, जो भी हो। सो आपको जो आप क्वेश्चन जो पूछ रहा है, ये टोटल क्वेश्चन आपका उसी ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर डिपेंड करके आपको पूछना पड़ेगा। दैट मीन्स आप पहले ऑब्जेक्टिव्स फ्रेम किए थे, द स्टूडेंट्स विल बी एबल टू रिकॉल द नेम ऑफ बाबर, द स्टूडेंट्स विल बी एबल टू रिकॉग्नाइज हु वॉज द सन ऑफ अकबर, ये आपका वहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स था। तो उसी ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से आप बेस करके आप क्वेश्चन अभी पूछ रहे हैं, लर्नर्स कैन यू से हु वॉज द सन ऑफ अकबर, लर्नर कैन यू से हु इज बाबर, यस ये है आपका ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर बेस करके आपका क्वेश्चन। तो लिंकिंग विथ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स इज दैट। देन नेक्स्ट पॉइंट इज रीफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग, यह भी बहुत अच्छा है, बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, रीफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग। देखिए ड्यूरिंग लेसन हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं, प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, आपको क्या बोला गया है, आपको स्टूडेंट्स को अटेंटिव रखने के लिए, आपको स्टूडेंट्स का नॉलेज जांच करने के लिए, आपको स्टूडेंट्स को मोटिवेट करने के लिए, यू हैव टू आस्क वन और टू क्वेश्चंस ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन। सो आप बीच बीच में एक दो क्वेश्चन पूछ ही रहा है, सो आप जब आपका कंप्लीट हो गया है प्रेजेंटेशन, दैट टाइम जस्ट आप समराइज कर रहे हैं,
लर्नर्स कैन यू से, आज हम क्या सीखे हैं? तो लर्नर से जवाब दे रहा है, येस मैम, येस सर, टुडे वी लर्न डैश पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर फोर, ऐसे ऐसे बोल रहा है। तो आप वहाँ से एक दो क्वेश्चन लर्नर्स को पूछ रहा है, सो कैन यू से व्हाट इज दिस, व्हाट इज दैट, व्हाई इज दैट। तो आपका कभी कभी ऐसा होता है, आपका जो रिस्पॉन्स है बहुत कम मिलता है पॉजिटिव रिस्पॉन्स। तो उसी समय आपको ध्यान देना पड़ेगा, जिस पैरा पे, जिस पॉइंट पे, जिस टॉपिक पे आपका पोर रिस्पॉन्स आ रहा है, दैट मीन्स यू हैव टू रिफोकस एंड रीडायरेक्ट योर पॉइंट। आपको फिर आपको उसी पॉइंट को डिस्कस करना पड़ेगा, एंड यू हैव टू अगेन यू हैव टू आस्क क्वेश्चंस फ्रॉम दैट टॉपिक, दैट पॉइंट्स। तब देखिए लर्नर्स का ऑटोमेटिकली पॉजिटिव जवाब आएगा, दैट मीन्स आपका ये पॉइंट, पॉइंट नंबर थ्री आपका कंप्लीट। सो दिस इज रिफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग। सो ये हम लोग का बहुत सिंपल, ये बहुत टाइम में ये इसको ज़रूरत होता है, क्योंकि आप देखिएगा जब आप लर्निंग डिज़ाइन प्रिपेयर करेंगे वहाँ पे भी आपको दिया गया है लास्ट, एकदम लास्ट पॉइंट में रिमेडियल क्लास। आप जानते हैं रिमेडियल क्लास, सो एक्चुअली रिमेडियल क्लास हम कब लेते हैं? रिमेडियल क्लास हम तब लेते हैं जब हम देखते हैं उसी क्लास का स्टूडेंट्स को परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। सो दैट मीन्स ये क्लास अगेन स्टूडेंट्स को लेना पड़ेगा। सो सेम एज रिफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग, वो हम पूरा क्लास को ले रहे हैं, पूरा टॉपिक को ले रहे हैं, यहाँ पे हम जो टॉपिक, जो पॉइंट्स स्टूडेंट्स समझ नहीं पा रहे उसी पॉइंट्स को हम रिफोकस कर रहे हैं। समटाइम्स ये आपका एग्जाम्पल भी होता है, आप बहुत सारे एग्जाम्पल देते हैं, सो मोस्ट ऑफ द एग्जाम्पल्स दे कैंट अंडरस्टूड। सो ये एग्जाम्पल आप इसी एग्जाम्पल दीजिए, ऐसा टाइप एग्जाम्पल दीजिए जो एग्जाम्पल स्टूडेंट्स बहुत ईजी से, बहुत सिंपली समझ रहा है। सो ऑलवेज ट्राई टू गिव लाइव एग्जाम्पल्स, सिंपल एग्जाम्पल्स, ताकि स्टूडेंट्स समझ पाए। सो दैट टाइम भी आपको रिफोकस रिडायरेक्ट करना पड़ेगा, बिकॉज आप जब एग्जाम्पल दे रहे हैं यू हैव टू इलस्ट्रेट, आपका जो एग्जाम्पल है आपको इलस्ट्रेट करना पड़ेगा, अदरवाइज दे कांट। सो दिस वॉज रिफोकसिंग एंड रिडायरेक्टिंग, एंड नेक्स्ट पॉइंट इज यूजिंग स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस। वेरी इंटरेस्टिंग, स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस। हम क्लास लेते हैं, हम क्लास में डिस्कस कर रहे हैं, हम स्टूडेंट्स को क्वेश्चन पूछ रहे हैं। आप जानती हैं मैंने पहले ही बोला पर्पस ऑफ क्वेश्चंस में क्या क्या पर्पस होता है, तो मैंने तीन पॉइंट्स को हाईलाइट किया था। नंबर वन, आप कभी मोटिवेट करने के लिए क्वेश्चन पूछ रहे हैं। नंबर टू, टू टेस्ट द नॉलेज ऑफ द लर्नर्स। नंबर थ्री, वो लोग कभी कभी अटेंशन उन लोगों का खो जाता है, तो अटेंशन लाने के लिए। सो हम स्टूडेंट्स को जब डेप्थ एसेस करेंगे, हम स्टूडेंट्स को जब डेप्थ टेस्ट करेंगे, उसी समय हमको ये कंपोनेंट्स है, ये कंपोनेंट्स को चाहिए। जैसे कि सिंपल एग्जांपल मैं दे रहा हूँ आपको, हु इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, एकदम सिंपल क्वेश्चन, हु इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, योर आंसर इज नरेंद्र मोदी। सेकेंड क्वेश्चन मैंने बोला यूजिंग स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस, दैट मीन्स आंसर क्या था, आंसर था नरेंद्र मोदी। नाउ योर सेकेंड क्वेश्चन विल स्टार्ट फ्रॉम नरेंद्र मोदी। जैसे कि कैन यू से व्हेयर नरेंद्र मोदी बिलोंग टू, योर आंसर विल बी गुजरात। फर्स्ट क्वेश्चन था हु इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, नरेंद्र मोदी। सेकेंड क्वेश्चन क्या था, उसका जवाब के हिसाब से कैन यू से
where Narendra Modi belong to? Answer tha Gujarat. And third questions will be, can you say where Gujarat is situated? That time students will give response. This is the west part of India, near about west part of India. देखिए हम एक क्वेश्चन पूछे हैं, एक क्वेश्चन के साथ उसका आंसर के हिसाब से हम उनका स्टूडेंट्स का जो रेस्पॉन्स है उसी रेस्पॉन्स के हिसाब से हम तीन क्वेश्चन पूछे हैं. मतलब जब तीनों क्वेश्चंस का सही जवाब स्टूडेंट्स दे पाएगा दैट मीन्स उनका नरेंद्र मोदी जी के ऊपर उनका बहुत बड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन बहुत डेप्थ नॉलेज है. सो दिस इज सिंपल एग्जाम्पल. तो यूजिंग स्टूडेंट्स रेस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस. अब जब स्टूडेंट्स को क्वेश्चन पूछेंगे तो आप इसी हिसाब से क्वेश्चन पूछिएगा. हम बहुत टाइम में करते हैं, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं, तो ये स्टूडेंट्स को हम टेस्ट करने के लिए, ये स्टूडेंट्स को हम उनका नॉलेज डेप्थ टेस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, उनको ऐसे रिस्पॉन्स के हिसाब से हम क्वेश्चन पूछते हैं. सो दिस वॉज द स्टूडेंट रिस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस. एंड लास्ट वन इज प्रॉम्प्टिंग. प्रॉम्प्टिंग एक्चुअली प्रॉम्प्टिंग मीन्स क्लू. कभी कभी पहले आपको हम एक बात बोलते हैं, जैसे कि नेवर डोंट डिस्करेज द स्टूडेंट्स, ऑलवेज ट्राई टू एनकरेज देम, बिकॉज आप जानते हैं, आप टीचर हैं, आप जानते हैं दे आर लर्नर, दे आर स्टूडेंट्स. वो लोग जो जवाब देगा आपको ऐसे पता होना चाहिए, वो लोग जो जवाब देगा वो जवाब सही नहीं होगा. सो आपको उसी हिसाब से आपको ट्रीट करना पड़ेगा. सो प्रॉम्प्टिंग, आप क्वेश्चंस पूछ रहे स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स जवाब दे रहा है, लेकिन बहुत सारा जवाब नहीं दे पा रहा है, नेगेटिव हो रहा है. सो दैट मीन्स आप उनको डांटेंगे नहीं, आप उनको मारेंगे नहीं, डिस्करेज भी नहीं करेंगे, आप उनको इनकरेज कीजिए. आप उनको बोलिए ओके, जैसे कि मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, कैन यू से द कैपिटल ऑफ इंडिया, द नेम ऑफ कैपिटल ऑफ इंडिया. कोई स्टूडेंट्स बोल देगा, एक एक झटके से बोल देगा दिल्ली. अच्छा तो हम उनको बोलेंगे कैन यू से हाउ मेनी स्टेट्स आर देयर इन इंडिया. कोई बोलेगा 20, कोई बोलेगा 30, कोई बोलेगा 40, कोई बोलेगा 15. ऐसे जवाब आपके पास आएगा. सो आप एक काम कीजिए, स्टूडेंट्स को सही जवाब सही आंसर में लाने के लिए आप तीन ऑप्शन उनको दीजिए. देख आप देख रहे हैं कोई किसी का जवाब सही नहीं हो रहा है, तो आप सबको बोलिए ओके आई एम गिविंग यू क्लू, आई एम गिविंग यू ऑप्शन, फर्स्ट इतना, सेकंड इतना, थर्ड इतना. जो है आपका जो एक्यूरेट फिगर है, राइट फिगर, वो तीनों में से रहेगा. सो आप ऑप्शन दीजिए तीनों का, देखिएगा तीनों का जो ऑप्शन दिया है आप तीनों का स्टूडेंट्स बोलेगा. कोई बोलेगा 20, कोई बोलेगा 23, कोई बोलेगा 27. तो जो भी हो आप तब भी देख रहे हैं ये स्टूडेंट्स ठीक से नहीं बोल पा रहा है, आप और एक क्लू को हटा दीजिए. सो अभी दो क्लू रखिए, दो ऑप्शन रखिए. तो स्टूडेंट्स देखिए दो ऑप्शंस पे अभी आएगा. तो मेजर स्टूडेंट्स पॉजिटिव भी हो सकते हैं, मेजर स्टूडेंट नेगेटिव भी हो सकता है. सो ऐसे मतलब नहीं है, जो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, मान लीजिए आपका जो राइट आंसर है उसमें नेगेटिव है, सो आप क्या करेंगे? तो आप उसी समय स्टूडेंट्स को बताइए यस, आप जो ज़्यादा स्टूडेंट्स बोल रहे हैं ये है आंसर, ये नहीं है, ये है. तो उनको समझा दीजिए जो हम लोग का ऑल ओवर इंडिया में टोटल स्टेट्स है इतना. सो ये है क्लू, ये है प्रॉम्प्ट. दैट मीन्स एकदम सिंपल. जब स्टूडेंट जवाब नहीं दे पा रहे, आप उनका आसपास उनका जो जो आंसर होगा उसी आंसर का आप क्लू दीजिए उनको. तो ये था फाइव कंपोनेंट्स ऑफ स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग. अगेन मैं एक बार रिपीट कर रहा हूँ. फर्स्ट कंपोनेंट वाज क्लियरिटी ऑफ लैंग्वेज, मतलब आपका जो क्वेश्चंस था एकदम क्लियर कंसेप्ट होना चाहिए.
सेकेंड कंपोनेंट वॉज लिंकिंग विथ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, दैट मीन्स आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं ये ऑल क्वेश्चंस आपका ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर बेस करके होगा. थर्ड कंपोनेंट वॉज रिफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग, मतलब आप कुछ पॉइंट अगर स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम हो रहा है, समझ में दिक्कत हो रहा है, सो दैट टाइम यू हैव टू रिफोकस एंड रीडायरेक्ट द टॉपिक. फोर्थ कंपोनेंट यूजिंग स्टूडेंट्स रेस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चन. सो अब मैंने एग्जाम्पल बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे दिया, आप स्टूडेंट्स का जो जवाब है उसी जवाब के हिसाब से क्वेश्चन पूछिए, देखिए ऑटोमेटिकली उनका डेप्थ कितना है आपको पता चल जाएगा. एंड लास्ट कंपोनेंट था प्रॉम्प्टिंग. सो नेक्स्ट डेवलपिंग, सो लेट्स गो हाउ टू डेवलप स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग लेसन प्लान. सो लास्ट क्लास में मैं भी डिस्कस किया था ये टोटल के ऊपर, ये सेम फॉर्मेट आपको बनाना पड़ेगा. सेम फॉर्मेट ऊपर जनरल इंस्ट्रक्शन आपको देना पड़ेगा, जैसे कि लास्ट क्लास में लास्ट डिस्कशन में मैंने डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हूँ, आज हम नहीं करेंगे वो डिस्कस. तो सेकेंड ये यूनिट सब यूनिट में देखिए सेम लिखा हुआ है, आपको इसी हिसाब से लिखना पड़ेगा. यहाँ पे जस्ट आपका जो ब्रीफ समरी आप दिए थे उसी ब्रीफ समरी आपको देना पड़ेगा. कंटेंट पे भी आपको सेम देना पड़ेगा. यहाँ पे क्लास यूनिट सब यूनिट डेस लेसन आपको देना पड़ेगा और कंपोनेंट सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे आपको ब्रीफ समरी ऑफ द टॉपिक आपको लिखना पड़ेगा. 8 to 10 लाइन्स मेन थिंग्स एंड कंपोनेंट. यस फर्स्ट कंपोनेंट इज क्लियरिटी ऑफ लैंग्वेज, तो मैंने आपको बोल ही दिया. यहाँ पे देखिए मैंने एक कॉमन सेंटेंस दिया, द टीचर विल यूज द क्लियर एंड सिंपल लैंग्वेज व्हेन आस्किंग द क्वेश्चंस एंड लेक्चरिंग ड्यूरिंग द क्लास. तो ये कॉमन से ये कॉमन जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस को आपको कॉमन ही रखना पड़ेगा. उसके बाद आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं यहाँ पे एग्जांपल दे दीजिए सिंपल क्वेश्चंस, जैसे कि व्हाट इज़ योर नेम, ये मैंने एक सिंपल एग्जांपल दिया था. लेकिन आप यहाँ पे व्हाट इज़ योर नेम मत दीजिए, क्योंकि आपका टॉपिक है, जो टॉपिक उसी टॉपिक के हिसाब से आपको देना पड़ेगा. तो नेक्स्ट है लिंकिंग विथ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स. मैंने ऑलरेडी बोल दिया आपको कैसे लिखना है, उसी का एक जिस्ट यहाँ पे कॉमन दिया हुआ है, आप इसको कॉमन ही रखिए. आप इसको ऐसे ही लिख सकते हैं लेसन प्लान में और उसी हिसाब से यहाँ पे 1, 2, 3 जो तीन क्वेश्चंस का दिया हुआ है, ये तीन क्वेश्चन आप दे सकते हैं अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव बेस. थर्ड कंपोनेंट इज रिफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग. यस ऑलरेडी डिस्कस्ड, देखिए यहाँ पे रिफोकसिंग रीडायरेक्टिंग मैंने यहाँ पे एक भी कॉमन सेंटेंस दिया, सेम इसी हिसाब से आप लिखिए कॉमन सेंटेंस एंड यहाँ पे आप उसी हिसाब से अभी क्वेश्चंस दीजिए. जैसे कि मैंने जो एग्जांपल दिया था रिफोकसिंग में रीडायरेक्ट में, आप पॉइंट नंबर 3 का आप कुछ डिस्कस कर रहे हैं तो वो जब क्वेश्चन पूछे, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पे आप वो क्वेश्चन पूछिए, ये क्वेश्चन नंबर 1 में जो क्वेश्चन पूछा है आप यहाँ पे रॉन्ग, यहाँ पे देखिए साइड में रॉन्ग लिखा हुआ है, मतलब आप स्टूडेंट्स रॉन्ग जवाब गलत दिया है. सो तब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रिफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग, दैट मीन्स आपको अगेन वो टॉपिक को रिफोकस एंड रीडायरेक्ट करना पड़ेगा. एंड उसके बाद भी देखिए 1, 2, 2 क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, यहाँ पे आपको सेम क्वेश्चन करना पड़ेगा उसी टॉपिक के ऊपर से, उसी पॉइंट के ऊपर से, तब देखिए स्टूडेंट्स राइट आंसर देगा. तो यह है रिफोकसिंग एंड रीडायरेक्टिंग. देन यूजिंग स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस, ये सेम यहाँ पे एक कॉमन सेंटेंस है, ये सेंटेंस को आपको लिखना पड़ेगा. एंड देखिए इसका नीचे 1, 2, 3 करके दिया हुआ है, तो सेम यहाँ पे आप स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स, आप जो क्वेश्चंस फर्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है उनका जो जवाब होगा उसका जवाब के हिसाब से आपको सेकेंड क्वेश्चन होगा. सेकेंड क्वेश्चन जो दे रहा है उसका जो जवाब होगा थर्ड क्वेश्चन उसका जवाब से शुरू होगा. तो ये था यूजिंग स्टूडेंट्स रेस्पॉन्स फॉर फर्दर क्वेश्चंस. एंड लास्ट कंपोनेंट इज
प्रॉम्प्टिंग। सो सेम ये प्रॉम्प्टिंग में मैंने जैसे बोला, आप क्वेश्चन पूछिए, इस क्वेश्चन का प्रॉम्प्ट कीजिए, क्लू कीजिए। ये क्लू देने के बाद देखिए, आप यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, एक क्वेश्चन दिया है, रॉन्ग जवाब। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे क्लू दिया हुआ है, तो आप एक सेम क्वेश्चन का यहाँ पे क्लू दिए, ऑप्शन दीजिए ए बी सी। तो वो कोई बोलेगा ए, कोई बोलेगा बी, कोई बोलेगा सी, तो आपको हटा दीजिए एक एक ऑप्शन को, फिर दो ऑप्शन रखिए, फिर बोलेगा कोई ये मेजर, आप देखिएगा मेजर पर्सन बोल दिया है पॉजिटिव मेजर, दैट मीन्स आप तब बोल दीजिए यस ऑप्शन ए इज राइट। तो ये था टोटल स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग। सो लास्ट आपका जो ऑब्जर्वेशन शीट है, इसके बारे में मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हूँ। सो अभी हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे, तो ये आप ऐसे ही ब्लैंक रख दीजिएगा। जस्ट यहाँ पे एक मैंने यहाँ पे एक रिमार्क्स बोल के एक कॉलम कर दीजिएगा, रिमार्क्स बोल के लिख दीजिएगा। सो ये था हम लोग का लास्ट सॉरी स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग। एंड नेक्स्ट स्किल इज स्किल ऑफ यूजिंग टीचिंग एड्स। सो टीचिंग एड्स आर एन इंटीग्रल कंपोनेंट इन एनी क्लासरूम। द मेनी बेनिफिट्स ऑफ टीचिंग एड्स इंक्लूड हेल्पिंग लर्नर्स इम्प्रूव रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स, इलस्ट्रेशंस और रीएनफोर्सिंग इस रिलीविंग एंग्जाइटी और बोर्डम बाई प्रेजेंटिंग इंफॉर्मेशन इन ए न्यू एंड एक्साइटिंग वे। तो एक्चुअली यूजिंग टीचिंग एड्स, इनका जो मेन पर्पस है आपका जो लेसन है, आपका लेसन को एकदम सिंप्लीफाई करने के लिए। आप मान लीजिए आज बहुत एक डिफ़िकल्ट लेसन आप डिस्कस करने वाले हैं, तो ये डिफ़िकल्ट लेसन को एकदम सिंपल, एकदम इजी करने के लिए आपको हेल्प करेगा यूज ऑफ टीचिंग एड्स। एक तरफ से आप भी बेनिफिटेड होंगे, दूसरे तरफ से लर्नर्स विल बी बेनिफिटेड। दोनों तरफ से मतलब लर्नर वो लोग इजी से समझ पाएगा और आप बहुत इजी तरीके से, अच्छी तरीके से आप उनको डिलीवर कर पाएंगे। सो टीचिंग एड्स इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप जानते होंगे, बेसिकली मैं थोड़ा बोल देता हूँ, क्योंकि ऑडियो विजुअल एंड ऑडियो विजुअल एड्स, तीन टाइप्स ऑफ होता है टीचिंग एड्स, ऑडियो एड्स, विजुअल एड्स एंड ऑडियो विजुअल एड्स। सो अभी हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे, तो नेक्स्ट हम देखेंगे इनके कंपोनेंट क्या है। सो फर्स्ट कंपोनेंट इज रिलेवेंट टू द कंटेंट, सेकेंड कंपोनेंट इज अप्रोप्रिएट टू द पीपल्स लेवल, थर्ड कंपोनेंट इज प्रॉपर डिस्प्ले एंड फोर्थ कंपोनेंट इज अप्रोप्रिएट यूज। ओनली फोर कंपोनेंट्स आर देयर, फर्स्ट इज रिलेवेंट टू द कंटेंट, सेकेंड इज अप्रोप्रिएट टू द पीपल्स, appropriate to the people's level, third is proper display and fourth is appropriate use. So relevant to the content, actually teaching always teaching should be relevance to the content. आप जो पढ़ा रहे हैं क्लास में, आप उसी टॉपिक के हिसाब से अगर टीचिंग एड्स नहीं होगा तो स्टूडेंट्स के पास रॉन्ग मैसेज जाएगा, स्टूडेंट्स गलत समझेगा। सो बी केयरफुल, आप जो दिखा रहा है आपको सही से दिखाना पड़ेगा। जैसे कि एग्जांपल मैं दे रहा हूँ, तो मैंने ऐसे कुछ स्टूडेंट्स का भी देखा था, जैसे कि कोई ऐसे यूज़ करता है, आप हम लोग अकबर को कैसे देखा है किताब में, तो अकबर को हम जैसे वो अकबर दिखा रहा है क्लास में, अकबर को वो स्केच किया है, लेकिन अकबर का जो स्केच और बाबर का जो स्केच दोनों एक ही हो गया है। सो स्टूडेंट्स उनको समझना पड़ेगा हु इज अकबर, हु इज बाबर। तो ये अकबर का पिक्चर, ये बाबर का पिक्चर, दोनों एक ही हो रहा है, मतलब उनके पास जो नॉलेज होगा वो नॉलेज होगा कन्फ्यूजन नॉलेज, सो वो क्लियर नहीं होगा।
सो आप ऐसा प्रिपेयर कीजिए ताकि आपका टॉपिक के हिसाब से एकदम रेलिवेंट हो. देन अप्रोप्रिएट टू द पीपल्स लेवल. यस, ऑलवेज यू हैव टू कीप इन माइंड हुइच लेवल और हुइच क्लास यू आर गोइंग टू टेक. सपोज स्टैंडर्ड फोर्थ, स्टैंडर्ड फिफ्थ, क्लास 8, क्लास 7, ये अलग अलग लेवल का स्टूडेंट्स, अलग अलग नॉलेज का होता है, अलग अलग होता है. सो आप उस लेवल के देखिए, पहले आप एक साल देखिए, डिफरेंस ज़्यादा नहीं है. क्लास 5 के स्टूडेंट्स, 6 के स्टूडेंट्स, 7 के स्टूडेंट्स, एक एक साल करके डिफरेंस है. सो एक एक साल जब डिफरेंस हो रहा है, आप उनका इंटरेस्ट, इमोशन, फीलिंग्स, एंगर, सब कुछ चेंज होते जा रहा है. सो आपको ध्यान देना पड़ेगा आप कौन सा लेवल का लर्नर्स को क्लास ले रहा है. ये क्लास 4 भी हो सकता है, ये क्लास 6 भी हो सकता है, ये क्लास 8 भी हो सकता है. जो भी हो, आप उसी लेवल के हिसाब से आपको टीचिंग एड्स बढ़ाना पड़ेगा. देखिए एकदम सिंपल एक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ. नर्सरी लेवल का बच्चे को जो किताब है, वो किताब में देखिए एक पेज में ए से कंप्लीट है, एक पेज में बी से कंप्लीट है. मतलब ए इतना बड़ा करके ए लिखा है, आधा पेज में ए ही है. उसका बगल में एक एप्पल का सिंबल है, पिक्चर है. मतलब हम बच्चे को सिखा रहे हैं ए फॉर एप्पल. देखिए ए और एक एप्पल, ये दोनों को मिलके एक पेज हो गया है. सो अगर हम वो बच्चे को, ये हम जो मास्टर डिग्री लेवल में, ग्रेजुएशन लेवल में जो किताब पढ़ रहा है, उनका जो छोटा छोटा फॉन्ट है, राइटिंग फॉन्ट, और पिक्चर एकदम कम है, छोटा करके ऐसे स्केच कर दिया एप्पल, तो अगर उसी हिसाब से हम बच्चे को देंगे तो दैट मीन्स दे आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज ए, व्हाट इज एप्पल. सो ये स्टूडेंट्स के लेवल के हिसाब से होता है. देखिए आप जितना अपर क्लास में जा रहा है, उतने ही आपका किताब में पिक्चर कम होते जा रहा है. तो जब आप हायर लेवल में आ रहा है, देखिए वहाँ पे पिक्चर है ही नहीं, सिर्फ राइटिंग और राइटिंग, सिर्फ राइटिंग और राइटिंग. सो ये है डिफरेंस. सो अप्रोप्रिएट टू द पीपल्स लेवल. आपका जो टीचिंग एड्स होगा वो आपका स्टूडेंट्स का लेवल के हिसाब से होगा. उनका इंटरेस्ट, उनका फीलिंग्स, उनका इमोशन, ये सब दिख फॉलो करके होगा. देन प्रॉपर डिस्प्ले. यस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉपर डिस्प्ले. क्योंकि कोई इतना छोटा बनाता है, जो फर्स्ट बेंच में जो बैठे हैं, दे आर नॉट एबल टू सी वो क्या लिखे हैं, वो कुछ भी नहीं समझ पा रहा है फर्स्ट बेंच पे जो बैठा है. लेकिन आपको जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है, योर टीचिंग एड शुड बी प्रॉपर डिस्प्ले. मीन्स आप जो बना रहा है, ये आपका जो हॉल है, ये आपका जो क्लासरूम है, ईच एंड एवरी कॉर्नर से इट शुड बी विजिबल क्लियरली. सो आपको ये ध्यान रख के आपको टीचिंग एड्स का साइज, राइटिंग फॉन्ट्स, कलर्स, ये सब आपको देना है. एंड लास्ट इज अप्रोप्रिएट यूज. यस, ये एक्चुअली टीचर्स का ही प्रॉब्लम होता है, क्योंकि आपको सीखना पड़ेगा आप कब यूज़ करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे. सो बहुत ही प्रॉब्लम होता है, क्योंकि ऐसे ही जब आप फाइनल टीचिंग में जाएंगे, प्रैक्टिस टीचिंग में जाएंगे, आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, आप बहुत नर्वस हो जाएंगे, नर्वस फील करेंगे आप. कब आप, आपके पास तीन टीचिंग एड्स है, एक चार्ट है, एक मॉडल है, एक मैप है, तो आप कैसे दिखाएंगे तीन को. आप इतना कंफ्यूज हो गए तीनों को, आप हैपजट कर दिया. मतलब लास्ट में देखा गया आप दो टीचिंग एड शो किया था, एक किया ही नहीं. सो इसीलिए आपको ध्यान देना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा, आपको रिहर्सल देना पड़ेगा आप कैसे ये यूज़ करें. सो जैसे कि सिंपल हम देख रहे हैं इंडियन मैप में, जैसे कि सॉरी इंडियन मैप में हम देखा रहा है दिल्ली कैपिटल ऑफ इंडिया. सो हम बोल रहे हैं, स्टूडेंट्स को बोल रहा है
आप जानते हैं इंडिया का कैपिटल क्या है? बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं दिल्ली। सो देन एंड देयर आपको मैप में जाके दिखाना पड़ेगा, यस दिल्ली हियर। आप देखिए दिल्ली यहाँ पे है। सो अब जब बोला है क्वेश्चन दिल्ली कहाँ पे है, कैपिटल क्या है इंडिया का, तो स्टूडेंट जवाब दिया दिल्ली नॉर्थ में है, कैपिटल है दिल्ली, तब तुरंत आपको दिखाई यस दिस इज़ द नॉर्थ पार्ट ऑफ इंडिया, दिस इज़ द ईस्ट पार्ट ऑफ इंडिया, दिस इज़ द साउथ पार्ट ऑफ इंडिया, दिस इज़ द वेस्ट पार्ट ऑफ इंडिया एंड दिल्ली इज सिचुएटेड हेयर। देखिए ये नॉलेज स्टूडेंट्स को लाइफ टाइम रहेगा, ये नॉलेज स्टूडेंट्स कभी नहीं भूलेगा, उनका दिमाग से कभी नहीं हटेगा। सो ये परमानेंट मेमोरी में ऑलरेडी सेव हो जाएगा। सो ये है आपका अप्रोप्रिएट यूज़। कभी कभी हम ऐसे करते हैं, हम तो बोल दिया है दिल्ली नॉर्थ में है, नॉर्थ इंडिया में है, हम बोल दिया है कैपिटल है दिल्ली, लेकिन हम उसके बाद भी एक पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं, तो फिर मेरे को याद आया अरे मैंने तो मैप में दिखाया ही नहीं स्टूडेंट्स को। दैट टाइम हम बोलते हैं अरे लर्नर्स प्लीज़, हम बोले थे नॉर्थ इंडिया में दिल्ली है, दैट मीन्स यह है दिल्ली। सो आप पहले बोलने से जितना फ्रूटफुल होता, अभी जो आप बोले इतना ही उतना फ्रूटफुल नहीं होगा। दैट मीन्स आपको टाइम मेंटेन करना पड़ेगा, आपको किस टाइम में क्या बोलना है। सो दिस वॉज द अप्रोप्रिएट यूज ऑफ टीचिंग एड्स। सो फाइनली रेलिवेंट टू द कॉन्टेंट, अप्रोप्रिएट टू द पीपल्स लेवल, प्रॉपर डिस्प्ले एंड अप्रोप्रिएट यूज, ये चार कंपोनेंट यूजिंग टीचिंग एड्स में है। सो नाउ हाउ टू डेवलप तो सेम आप जो मैंने फॉर्मेट दिया, मैंने बोला पहले ही बोला आपको सेम फॉर्मेट होगा, जस्ट आपको चेंज होगा यहाँ पे ये कंपोनेंट चेंज होगा और यहाँ पे राइटिंग चेंज होगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, आप एक बार देख लीजिए, इस राइटिंग के हिसाब से आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। जो आप दो तीन जो टीचिंग एड्स यूज़ कर रहा है, ये दो तीन टीचिंग एड्स यहाँ पे एक एक करके आप यहाँ पे दे दीजिएगा सिंपली स्केच करके, ताकि आपको समझ में आएगा ये जो फर्स्ट पॉइंट में आप क्या टीचिंग एड्स यूज़ किया, सेकंड में आप क्या यूज़ किया, ये टाइम को भी ऊपर बेस करके ये होगा। दैट मीन्स आपका जो सीक्वेंस होगा उस सीक्वेंस से भी आपका भी फ्रूटफुल होगा, आपका भी सुविधा होगा। सो और ये यूनिट सब यूनिट सेम है, आपको इसी हिसाब से लिखना है, कंटेंट सब्जेक्ट मैटर सेम ऐसे ही लिखना है, तो सिर्फ आपको ये ध्यान देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने कॉमन सेंटेंस लिख दिया, आप कॉमन सेंटेंस ऐसे ही लिखिएगा, देन आपको जो पिक्चर देना है वही पिक्चर दीजिएगा, और स्टूडेंट्स एक्टिविटी में जो जो मैंने लिखा उसी हिसाब से आपको लिखना पड़ेगा। सो दिस वॉज द स्किल ऑफ टीचिंग एड्स। एंड लास्ट इज इनका ऑब्जर्वेशन शीट, ये भी मैंने डिस्कस कर चुके हैं। आप सिर्फ इसको ये मैंने जैसे दिया है ऐसे ही आप बनाइए, ऐसे ही बना के ये ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, और यहाँ पे देखिए मैंने रिमार्क्स लिख दिया, मतलब सेम रिमार्क्स आपको प्रीवियस ऑब्जर्वेशन शीट में भी लिखना पड़ेगा। सो ये आप लिख दीजिए, यहाँ पे नहीं लिखने का ज़रूरत है। सो अभी EWF के लिए और भी दो स्किल बाकी है, तो होप यू विल सी नेक्स्ट वीडियो, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम ये दो स्किल कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम EWF का एक क्लास लेंगे। सो अगेन आई एम सेइंग प्लीज स्टे एट होम, थैंक यू।